السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الحمد لله تفرد عزا ومجدا وجلالا وتقدس بهاء وسناء وجمالا وتوحد عظمة وكبرياء وكمالا تبارك ربنا سبحانه وتعالى ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو عزت اور غلبے بزرگی اور جلال اور بڑائی میں اکیلا ہے اور وہ پاک ذات ہے رونق میں روشن ہونے میں جمال میں وہ عظمت بڑائی اور کمال میں اکیلا ہے اور ہمارا رب سبحانہ وتعالی بہت بابرکت اور بلند ہے اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید صبح شام کی دعاؤں کے سلسلے میں آج ہم معوذات کے بارے میں پڑھیں گے۔ معوذات کا معنی ہوتا ہے قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس۔ جب صرف سورۃ الفلق اور الناس ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں معوذتین، لیکن جب قل هو الله یعنی تیسری سورت کے ساتھ شامل ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں معوذات، یعنی وہ صورتیں جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کی جاتی ہے۔ معوذات کی اپنی ایک فضیلت ہے جو احادیث سے ہمیں پتہ چلتی ہے، خاص طور پر سورۃ الفلق اور الناس کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نہیں دیکھتے کہ آج کی رات ایسی آیات اتری ہیں کہ ان کی مثل کبھی دیکھی نہیں گئی، اور وہ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس ہیں۔ اسی طرح مسند احمد کی ایک روایت میں آتا ہے، ابن عابس الجہنی روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، اے ابن عابس، کیا میں تمہیں تعوذ کے سب سے افضل کلمات کے بارے میں نہ بتاؤں، یعنی جن سے کوئی پناہ لے، جن سے تعوذ کرنے والے تعوذ کرتے ہیں، یعنی پناہ لینے والے پناہ لیتے ہیں۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیوں نہیں؟ تو آپ نے فرمایا، یہ دو صورتیں ہیں، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس۔ جو شخص صبح و شام ان کو تین تین بار پڑھتا ہے وہ اسے ہر چیز سے کافی ہو جاتی ہیں۔ معاذ بن عبداللہ بن خبیب اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ہم ایک بارش والی سخت اندھیری رات میں نکلے جبکہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈ رہے تھے کہ وہ ہمیں نماز پڑھائیں۔ آپ دیکھیں کہ جب بادل آ جاتے ہیں اور بارش شروع ہو جاتی ہے تو ہر طرف اندھیرا، اور رات بھی اندھیری ہو تو پھر اندھیرے پر اندھیرا ہو جاتا ہے۔ تو صحابہ پریشان ہوئے کہ تو نماز پڑھانے کا وقت ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں پر بھی نظر نہیں آ رہے، تو کیا ہوا؟ تو وہ اسی بارش میں باہر نکل گئے اور ڈھونڈنے لگ گئے آپ کو۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کو پا لیا۔ تو آپ نے فرمایا، کیا تم نے نماز پڑھ لی ہے؟ تو میں نے کچھ نہ کہا۔ تو آپ نے فرمایا، کہو۔ تو میں کچھ نہ بولا۔ آپ نے پھر فرمایا، کہو۔ تو بھی میں کچھ نہ بولا۔ آپ نے فرمایا، کہو۔ تو میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں کیا کہوں؟ آپ نے فرمایا، کہو قل هو الله احد پوری سورت، اور معوذتین یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس۔ صبح اور شام تین تین بار یہ کہو تو ہر چیز سے تمہاری کفایت ہو جائے گی، یعنی تم ہر طرح کے شر سے محفوظ ہو جاؤ گے۔ امام شوقانی کہتے ہیں کہ اس حدیث میں دلیل ہے کہ ان سورتوں کی صبح اور شام تلاوت کرنا ہر اس چیز سے کفایت کرتا ہے جس سے انسان ڈرتا ہے۔ جو بھی اس کے خوف اور وہم اور وسوسے اور اندیشے ہوتے ہیں، خواہ وہ کچھ بھی ہو، تو ان چیزوں سے اللہ تعالیٰ اس کو بچا لیتا ہے۔ جہاں تک سورۃ الاخلاص کا تعلق ہے تو یہ سورۃ خالصتاً اللہ تعالیٰ کی صفات اور پاکی بیان کرنے پر مشتمل ہے، یعنی جب انسان اس کو پڑھتا ہے تو انسان اپنی توحید کو خالص کرتا ہے کہ میں اے رب تجھے اکیلا مانتا ہوں، سب سے بڑا مانتا ہوں۔ قل هو الله احد میں آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ اپنی
रुबूबियत में, उलूहियत में, इलाह होने में, तमाम अस्मा व सिफात में अकेला है, किसी सिफत में उसका कोई शरीक नहीं। अल्लाहु समद, अस्समद के बारे में तीन अकवाल हैं। अस्समद वो सरदार जिसकी तरफ लोग कसद करके जाएं, जिससे बड़ा कोई सरदार ना हो, यानी सबसे बड़ा सरदार। अस्समद वो जो ना खाता हो ना पीता हो। अस्समद वो जो बेनियाज हो, किसी का मोहताज ना हो। तो इन मानी की बिना पर ये लफ्ज सिर्फ अल्लाह ताला ही के लिए इस्तेमाल हो सकता है, अल्लाहु समद। अबू हुरैरा कहते हैं कि ये वो हस्ती है जो हर एक से बेनियाज है, जबकि हर कोई उसका मोहताज है। हम अपनी तमाम हाजतों में, जरूरतों में उसी की तरफ रुजू करते हैं। लम यलिद वलम यूलद, इसमें भी अल्लाह ताला की कामिल बेनियाजी नजर आती है कि उसको पैदा होने के लिए किसी की जरूरत नहीं थी, और ना ही उसे किसी औलाद की जरूरत है कि जो उसका सहारा बने। तो अल्लाह सुभान व तआला तो अल अव्वल वल आखिर हैं। उन्होंने ना वो किसी से जन्म नहीं लिया और ना ही उन्होंने किसी को जन्म दिया है, सब उसकी मखलूक है। उसके अलावा जो कुछ भी है वो सब मखलूक है और वही खालिक है। वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, और कोई भी उसके बराबर का नहीं, ना उसके नामों में, ना उसके कामों में, ना उसकी सिफात में उसके हमसर और मिसल कोई भी नहीं, ना उसके मर्तबे और मकाम के बराबर भी कोई नहीं, कोई उसके जोड़ या टक्कर का नहीं। तो इसका मतलब यह है कि जब हम ये इकरार करते हैं तो गोया हम ये कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहु तआला सबसे बड़े हैं और हम उसी को अपना माबूद समझकर उसी के आगे झुकते हैं। फिर कुल आऊदु बिरब्बिल फलक, यहाँ पर आऊदु का लफ्ज है ये आवाजा से है। आवाजा का माना होता है किसी चीज के साथ उसके पड़ोस और जिवार में लाजिम हो जाना, यानी किसी के साथ लग जाना, किसी का पड़ोसी बन जाना। जैसे वो गोश्त जो हड्डियों के साथ चिपक जाता है उससे अलग ही नहीं होता, उसको अरब लोग अवज कहते हैं, क्योंकि उसने हड्डी से मजबूती पकड़ ली और उसके साथ चिपट गया। तो इस्तआज़ा का मतलब होता है पनाह तलब करना, अल्लाह ताला से शर, तकलीफ और मुसीबतों से तहफ्फुज या हिफाजत मांगना और उसके साथ लग जाना, उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाना। और इस्तआज़ा में अल्लाह सुभान व तआला की ताजीम बजा लाता है इंसान, क्योंकि जो पनाह लेता है वो दरअसल खौफ में होता है। यानी जब हम पनाह लेते हैं तो हमें अंदर एक खौफ होता है कि हमें कोई बचा ले। तो जिससे वो पनाह तलब करता है, लेता है, वो उसका तहफ्फुज करता है। यानी जब हम अल्लाह ताला की पनाह लेते हैं तो फिर अल्लाह ताला हमारा बचाव करते हैं और हमारी हिफाजत करते हैं। और ये इसको दरअसल ताजीम कहते हैं, हम अल्लाह को अपने से बड़ा मानकर उसकी तरफ जाते हैं और यही ताजीम इबादत है। आप देखें कि दुनिया की जिंदगी जो है वो बहुत सी आफात, तकलीफों और मुसीबतों से भरी हुई है। इंसान के बहुत से दुश्मन हैं, जिन भी, इंसान भी और मखलूक में से और चीजें भी उसको नुकसान देते हैं, जैसे कीड़े मकौड़े, वहशी जानवर, बेशुमार चीजें हैं। तो इंसान को इन सारी चीजों से बचने के लिए, इन सारे दुश्मनों से हिफाजत के लिए कोई ऐसी हस्ती चाहिए जो इन सबको कंट्रोल कर सके, और वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात है। तो कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, तो फलक का मतलब है सुबह, ठीक है, क्योंकि फलक सुबह का फाड़ने वाला है, अलग करने वाला है, और इसी तरह हर चीज को पैदा करने वाला है। उलमा कहते हैं कि इसमें इस बात की तरफ इशारा है कि जो अंधेरों को उजाले में बदल देता है और रोशन कर देता है और अंधेरों को खत्म कर देता है, तो वो बीमारी और तकलीफ के अंधेरों को भी खत्म कर सकता है। यानी जो हस्ती, जो रब रात को दिन में बदल देता है, वो मेरे दिल के गमों और अंधेरों को भी दूर करके उसको रोशन कर सकता है, मेरे दिल को भी सुकून अता कर सकता है। मिन शर मा खलक, हर चीज के शर से जो उसने पैदा की, यानी
किसी भी किस्म का शर, चाहे इंसानी हो या हैवानी हो या जिन्नाती हो या फिर कोई बिजली का कड़का हो या किसी जानवर से मुतल्लिक हो या आंधी हो तूफान या पानी हो, कुछ भी हो, दुनिया और आखिरत दोनों में हर तरह के शर से बचाने वाला सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही है। अब यहां मिन शर मा खलक, और इसका मतलब क्या है कि हर वो चीज जो अल्लाह ने पैदा की उसके अंदर शर भी है, तो मतलब यह है कि इसका यह मतलब नहीं कि हर चीज के अंदर शर है, बल्कि जिन चीजों के अंदर शर है उनसे पनाह मांगे। जैसे अब फरिश्ते हैं तो उनमें तो कोई शर नहीं, ठीक है ना। इसी तरह अंबिया हैं उनमें भी शर नहीं, जन्नत है उसमें भी शर नहीं, लेकिन आम रोजमर्रा जिंदगी में जो चीजें हमें नजर आती हैं, बाज़ुकात अच्छी भी नजर आती है, लेकिन उनके अंदर भी हमारे लिए बाज़ुकात तकलीफें होती हैं। वमिन शर्र गासिकिन इज़ा वक़ब, और रात की तारीकी या अंधेरे के शर से जब वो छा जाता है, क्योंकि अंधेरे में कुछ नजर नहीं आता, तो बहुत सी तकलीफ देने वाली चीजें जो है वो उस वक्त जाहिर हो जाती और इंसान की तरफ आती है, तो इंसान उनसे बच नहीं सकता। रात के अंधेरे, शाम के वक्त ही जन्नात का गलबा भी होता है, चोर डाकू वगैरह भी उसी वक्त हमलावर होते हैं। इमाम इब्ने कय्यम कहते हैं कि रात अंधेरे का मकाम है, और इस अंधेरे में इंसानों और जन्नात के शयातीन इतना गलबा पाते हैं जितना वो दिन को नहीं पा सकते, क्योंकि दिन नूर है और शैतान का जोर अंधेरों में है, और वो अंधेरे वाली जगहों में चलता है, और उन लोगों पर उसका जोर चलता है जिनके दिलों में अंधेरा है और वो तारीकी वाले हैं, यानी शैतान उन्हीं को कंट्रोल कर पाता है। इसी वजह से रात को जादू का ज्यादा गलबा होता है, रात को उसकी तासीर बढ़ जाती है, तो लोग जो जादू करते हैं वो रात के वक्त कब्रिस्तान जाके गलत काम करते हैं और मुख्तलिफ तरह की चीजें दबाते हैं वहां। अब यहां पर बात अंधेरे की हो रही है और पनाह मांगी जा रही है रब्बुल फलक से, तो मतलब यह है कि रोशनी जब होगी अल्लाह के कलाम से, तो फिर शर या बातिल का जितना भी कलाम है उसका जो अंधेरा और शर है वो दूर हो जाएगा, और हर फसादी जो है वो खत्म हो, यानी चला जाएगा। जैसे जुई सुबह होती है तो जो भी ऐसी चीजें होती है वो सारी कुछ सुरंगों में घुस जाती है, कोई पहाड़ों की खो में घुस जाती है, कोई कहीं और गायब हो जाती है, यानी इंसानों के सामने नहीं रहती। कीड़े मकौड़े भी अपने बिलों में चले जाते हैं, शैतान जो रातों को फैलते हैं वो भी कहीं सिमट जाते हैं जाके। तो यहां पर अल्लाह ताला ने अपने बंदों को एक तरह से हुक्म दिया है कि वो नूर को तलब करें ताकि अंधेरों का मुकाबला कर सकें। अल्लाह ताला ने अपनी किताब में कुरान मजीद को भी नूर कहा है, अल्लाहु वलीयुल्लज़ीना आमनु युख्रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है, उन्हें अंधेरों से रोशनी की तरफ निकाल ले जाता है। तो ईमान नूर है जबकि कुफर और शिर्क अंधेरा है। फिर फरमाया वमिन शर्र नफ्फासात फिल उक़द, और जादूगर औरतों के शर से जो अपने जादू से गिरों में फूंक मार के मदद लेती हैं, यानी जादूगरों या जादूगरनियों दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। नफ्फासात, नफ्फासा की जमा है जो मुअन्नस भी हो सकती है और मुबालगे कसीरा भी हो सकता है, बहुत ज्यादा फूंके मारने वाले जिनका काम ही यही है। वमिन शर्र हासिद इज़ा हसद, और हासिद के शर से जब वो हसद करे। हासिद वो होता है जो दूसरे की नेमत और खुशहाली को नहीं देख सकता और उसके खत्म होने की आरजू करता है, दुआ यानी तमन्ना करता है कि दूसरे से नेमत खत्म हो जाए। और इज़ा हसद के साथ इसे क्यों मुकय्यद किया गया, क्योंकि बाज़ुकत हासिद ने हसद दिल में छुपाया हुआ होता है।